इस जानवर को यूरोप में 1799 से पहले असली ही नहीं माना जाता था। ये है प्लेटिपस, जिसे देखकर ऐसा लगता है मानो किसी साइंस एक्सपेरिमेंट में गलती से बना जानवर हो। ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाले ये अनोखे जानवर दुनिया के 2 जहरीले मैमल्स में से एक हैं। मेल प्लेटिपस के पिछले पैरों में एक स्पर होता है जो वेनम इंजेक्ट कर सकता है। प्लेटिपस कई जानवरों का मिक्स लगता है। इनकी पूंछ बीवर जैसी, फर ऑटर जैसा और चोंच और पैर डक जैसे होते हैं। इस कारण से यूरोपियन साइंटिस्ट ने जब 1798 में पहली बार एक प्लेटिपस को ऑस्ट्रेलिया से ब्रिटेन लाया तो लोगों को लगा कि किसी ने मजाक करने के लिए कई जानवरों के पार्ट्स को एक साथ सिल दिया है और ये एक नकली जानवर है।